दोस्तों, बंदर मंगू के घोड़े वाली लात मार देता है। तभी मंगू तालाब में गिर जाता है। वहां खड़ा डायनासोर मुत्तू करने लगता है। मुत्तू मंगू के मुंह पर गिरने लगता है। तभी मंगू लाल रंग का तिलक लगाकर बदला लेने की कसम खाता है और हंसिया उठाकर बदला लेने के लिए निकल जाता है। बहुत देर इंतजार करने के बाद एक बंदर वहां से निकलता है। तभी मंगू उसकी पूंछ काटने लगता है। उसकी पूंछ काट कर अलग कर देता है। बंदर पूंछ कटी देखकर वहीं पर लौटने लगता है और मंगू को देखकर वहां से बहुत तेज भागता है। फिर वहां से भागकर आकर एक पेड़ पर चढ़ जाता है और इधर उधर देखने लगता है। तभी वहां खड़ा मंगू बाहुबली वाली ताकत लगाकर पेड़ को तालाब में ढकेल देता है। दोस्तों, मंगू की ताकत के लिए लाइक और सब्सक्राइब तो बनता है।